الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الهدي في كتاب الله وخير الهدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. पिछले जुमे के खुतबे में आखिरी बात जो आपकी खिदमत में रखी गई थी वो ये थी कि शेख अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाह अलैह जिन्हें बहुत सारे मुसलमान मुश्किल कुशा समझते हैं, हाजत हुआ समझते हैं और ये इंतजार रखते हैं कि शेख के दुनिया से चले जाने के बाद भी वो हमारी मदद के लिए जब भी और जहां भी हम चाहें उनको पुकारें, वो हमारी पुकार को न सिर्फ ये भी सुनते हैं बल्कि हर वक्त मदद के लिए तैयार रहते हैं और मदद भी सुनाते हैं। मैंने कुछ तारीखी हवालों से आपके सामने बात रखी थी कि वो शेख अब्दुल कादिर जिलानी उनके सिलसिले में इस तरह का अकीदा रखा जाता है, उनकी बेबसी कहिए, मजबूरी कहिए, लाचारी कहिए कि वो खुद अपना दिफा न कर सके और न सिर्फ ये कि वो अपना दिफा नहीं कर सके बल्कि उनकी आल औलाद को बेघर कर दिया गया, उनको निकाल दिया गया और खुद शेख की हड्डियां उनकी कब्र से उनकी वफात के बाद निकाल कर दरिया लटका ले। अगर वो किसी की मदद कर सकते थे तो सबसे पहले अपना दिफा करते, लेकिन अपना भी उन्होंने दिफा नहीं किया, अपनी औलाद की जानिब से भी दिफा नहीं किया। लिहाजा मुसलमानों को चाहिए कि वो इस तरह के एतकादात शेख अब्दुल कादिर जिलानी के ताल्लुक से छोड़ दें। वफात पाने के बाद जो भी इंसान है, खा वो नबी हो, वली हो, बुजुर्ग हो, मुत्तकी हो, परहेजगार हो, वो दुनिया वालों की मदद के लिए नहीं आ सकता है, दुनिया वालों की मदद नहीं कर सकता है। आज भी मेरे सामने
شیخ عبد القادر جیلانی کے تعلق سے ایک غلط فہمی مسلمانوں کے اندر پائی جاتی ہے، اس کو دور کرنا مقصود ہے۔ وہ غلط فہمی یہ ہے کہ شیخ دنیا میں لوگوں کی مدد اٹھاتے ہیں، یہ بات آخر کہاں سے آئی؟ اس نے کہی بیان کیا جاتا ہے کہ شیخ عبد القادر جیلانی رحمتہ اللہ علیہ نے یہ بات خود بیان فرمائی ہے۔ کہتے ہیں انہوں نے اپنے عقیدت مندوں کو یہ تعلیم دی ہے کہ مشکلات کے وقت مجھے پکارا کرو، میں زندگی میں بھی اور بعد از حیات دنیا سے جانے کے بعد بھی تا قیامت تمہاری سنتا اور مدد کرتا رہوں۔ یہ شیخ کے اوپر الزام عائد کیا جاتا ہے کہ شیخ نے خود بیان فرمایا ہے، اور شیخ کی مدد حاصل کرنے کے لیے طریقہ کیا ہوگا، راستہ کیا ہوگا؟ شیخ کی اگر مدد حاصل کرنی ہے تو اس کے لیے کیا وظیفہ پڑھنا ہوگا؟ اس سلسلے میں بھی کچھ ہدایات لوگوں نے لکھ رکھی ہے کتابوں کے اندر کہ شیخ عبد القادر جیلانی رحمۃ اللہ علیہ سے اگر آپ اپنی حاجت پوری کروانا چاہتے ہیں تو آپ کو کیا طریقہ اپنانا ہوگا۔ تو سب سے پہلے تو کہتے ہیں کہ شیخ نے خود فرمایا ہے کہ جو کوئی اپنی مصیبت میں مجھ سے مدد چاہے یا مجھ کو پکارے تو میں اس کی مصیبت کو دور کروں گا، اور جو کوئی میرے توسل سے خدا تعالیٰ سے اپنی حاجت روائی چاہے گا تو میں خدا تعالیٰ سے اس کی حاجت کو پورا کراؤں گا۔ لیکن کیسے پورا کرائیں گے، کیا کرنا ہوگا؟ کہتے ہیں جو کوئی دو رکعت نماز پڑھے، اس دو رکعت نماز کو صلات غوثیہ کہا جاتا ہے۔ ہم نے اب تک یہی سنا ہوگا کہ جو صلات ہے، جو نماز ہے، وہ صرف اور صرف اللہ تعالیٰ کے لیے ہوتی ہے، اور یہ بتائی کس نے؟ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے۔ ہم جو بھی صلات نماز پڑھتے ہیں وہ اللہ کے رسول نے اس کا طریقہ بیان کیا ہے، اور کس کے لیے ادا کرتے ہیں؟ اللہ تعالیٰ کے لیے ادا کرتے ہیں۔ لیکن یہ صلات غوثیہ ہے، شیخ عبد القادر جیلانی رحمۃ اللہ علیہ کی جانب اس کی نسبت کی گئی ہے، اور اس کا دوسرا نام صلات الاسرار ہے، اور لوگوں نے یہ بھی لکھا ہوا ہے کہ اس طریقے سے شیخ سے مدد حاصل کرنا یہ ایک مجرب نسخہ ہے، جس طریقے سے ڈاکٹروں کے، حکیموں کے کچھ نسخے، ان کے کچھ تجربات بہت ہی آزمودہ ہوتے ہیں اور ہر حال میں وہ اپنا کام کرتے ہیں۔ کہتے ہیں کہ یہ نسخہ مدد مانگنے کا یہ طریقہ آزمایا ہوا ہے۔ کیا ہے طریقہ؟ جو کوئی دو رکعت نماز پڑھے اور ہر ایک رکعت میں سورہ فاتحہ کے بعد 11 دفعہ سورہ اخلاص یعنی قل ھو اللہ احد پڑھے، اور سلام پھیرنے کے بعد 11 دفعہ درود شریف پڑھے اور مجھ پر بھی سلام بھیجے۔ گویا کہ شیخ عبد القادر جیلانی خود فرما رہے ہیں مجھ پر بھی سلام بھیجے اور اس وقت اپنی حاجت کا نام بھی لے تو انشاءاللہ تعالی اس کی حاجت پوری ہوگی۔ یہ ہے صلات غوثیہ۔ اس کے بعد بعض عقیدت مندوں نے اور اضافہ کیا ہے، آپ کہا ہے کہ 10-5 قدم جانب مشرق میرے مزار کی طرف چل کر میرا نام لے
कैसे नाम ले, या शेख अब्दुल कादिर जीलानी, शेख लिल्लाह नाम ले शेख। और आगे लिखा है, और अपनी हाजत को बयान करें। और कुछ अकीदतमंदों ने और भी इजाफा किया है, कहते हैं कि ये मुंदरजा ज़ैल दो शेर हैं जो अरबी ज़बान में है, वो ये है, वो भी पढ़े, वो अशआर ये है, अयुद्रिकुनी ज़ैमुन व अंत ज़ख़ीरती, अयुद्रिकुनी ज़ैमुन व अंत ज़ख़ीरती, उज़लमु फ़िद दुनिया व अंत नसीरी, व आमिर अला हामिल हिमा व हुवा मुनज्जिदी, व इज़ा ज़ाअ फ़िल बैदाए क़ालू बईरी। तर्जमा इनका सुन लीजिए, कहते हैं क्या मुझको कुछ तंग दस्ती पहुंच सकती है जबकि आप मेरा जखीरा है। ये उनका मदद मत कहेगा कि शेख अब्दुल कादिर जिलानी की पनाह में मैं हूं, वो मेरा जरिया है, वसीला है, तो क्या मुझे कोई परेशानी लायक हो सकती है? और क्या है, और क्या दुनिया में मुझ पर जुल्म हो सकता है जबकि आप मेरे मददगार हैं? यानी शेख अब्दुल कादिर जिलानी मदद करने के लिए तैयार हो, कोई दुनिया में जुल्म कर सकता है? और मैं समझता हूं कि मुसलमानों पर मौजूदा हालात में कितना जुल्म हो रहा है, कितने जुल्म ढाए जा रहे हैं। दुनिया का कोई गोशा, कोई खिता, कोई इलाका ऐसा नहीं है जहां पर मुसलमानों पर जुल्म ना हो रहा हो या उनको तख्ते सितम ना बनाया जा रहा। तो अगर ये बात सही है कि शेख के होते हुए किसी मुसलमान पर कैसे जुल्म हो सकता है, तो लोग इसकी कोशिश क्यों नहीं करते कि मुसलमानों के ऊपर से जुल्म को हटा दिया जाए? और आइए शेर का मफहूम क्या है। भीड़, लोगों की भीड़ के वक्त खास तौर पर जबकि वो मेरे मददगार हो, तो कहते हैं कि नंगोवार की बात है कि बयाबान में मेरे ऊंट की रस्सी गुम हो जाए, जहां सारे लोगों की मौजूदगी में भी शेख अब्दुल कादिर जिलानी मदद के लिए आ सकते हैं, तो एक शख्स जंगल में बयाबान में है, तो अगर वो पुकारता है तो ऐसी सूरत में उसको कोई नुकसान लायक नहीं हो सकता है। ऊंट अगर गुम हो जाए वो भी उसको मिल सकता है। ये बात कहां लिखी गई है? एक किताब का नाम है अलायतुल जवाहिर। एक साहब है मोहम्मद इब्ने यहया अल काज़ी, इनकी वफात हुई है 963 हिजरी में, ये उनकी किताब है। शेख अब्दुल कादिर जिलानी के तालुक से जो किताबें लिखी गई हैं उनमें से ये जामे तरीन दूसरी किताब, जिसके अंदर बहुत सारी करामात शेख अब्दुल कादिर जिलानी के तालुक से झूठी मंसूब की गई, झूठ लिखा गया है, घड़ी हुई बातें इसमें लिखी गई। ये किताब कितनी मोतबर है, अगर मौका मिला इंशाअल्लाह तो मैं इस सिलसिले में गुफ्तगू करूंगा। बहरहाल इस किताब में ये बात लिखी गई है। और आइए आगे चलते हैं, एक और किताब है वहदतुल असरार। ये किताब अली इब्ने यूसुफ शतनूफी की है, जिनकी वफात है 713 हिजरी में, और शेख से मुताल्लिक जो किताब लिखी गई है उनमें से ये पहली किताब, सबसे पहली किताब, इसमें भी यही करामात, इस तरह की झूठी करामात लिखी गई है। आइए इस किताब में क्या लिखा है। कहते हैं दो रकात नमाज पढ़ने के बाद फिर अकीदत मंद को इराक की संत मेरा नाम लेता हुआ 11 कदम चले, शेख अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाह अलैह का नाम लेता हुआ उनके मजार का रुख किधर है, उनका मजार किस सिमत में, ये बात ध्यान में रखें।
पर शेख का नाम ले, क्या नाम ले, या गौस सफलैन या कलिमत तरफैन अगिसनी व अमदिदनी फी कज़ाए हाजत या काज़ी अल हाजत, इस तरह के जुमले अपनाए। तो ये बात लिखी गई है कि शेख अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाह अलैह से अगर मदद मांगनी है तो उसका तरीका क्या होगा, वो तरीका यहां बयान किया गया है। आए मुख्तसर अंदाज में इस तरीके पर थोड़ा सा तबसरा किया जाए कि तरीका है क्या। सबसे पहली बात, जिन दो किताबों का यहां हवाला दिया गया है, इन दोनों किताबों की जो इस्तनादी हैसियत है पढ़े लिखे लोगों के दरमियान वो दुरुस्त नहीं है, वो काबिल एतबार नहीं है। दुनिया में बहुत सारी किताबें झूठी किताबें भी सच्ची किताबें भी, सबसे सच्ची मोतबर किताब दुनिया में कोई हो सकती है, हर मुसलमान जानता है वो क्या है, कुरान करीम में किताबें किताबों के दर्जात हैं। कौन सी किताब सही है, कौन सी किताब सबसे ज्यादा सही है और कौन सी किताब सही नहीं है, नाकाबिले एतबार। ये दोनों किताबें नाकाबिले एतबार है, मुख्तसर तौर पर भी यह समझ। दूसरी बात, अगर बिलफर्ज यह मान लिया जाए, तस्लीम कर लिया जाए कि शेख जिलानी रहमतुल्लाह अलैह ने ये बात फरमाई हो, कही हो अपने अकीदत मंदों से, तो क्या ये बात सही है, दुरुस्त है कि मरने के बाद, फौत हो जाने के बाद कोई शख्स ये कहे कि मुझे मदद के लिए पुकारना, उसकी बात सही होगी। अगर मान लिया जाए कि ये बात उन्होंने फरमाई है तो ये बात कुरान के खिलाफ, हदीस रसूल के खिलाफ, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीमात के खिलाफ है, इनकी बात नहीं मानी जाएगी अगर वाकई उन्होंने ये बात कही। तीसरी बात, फिल हकीकत ये बात शेख की जो तालीमात हैं तौहीद पर मबनी, और मैं आइंदा पेश करूंगा शेख की सच्ची और सही तालीमात इस ताल्लुक से क्या है। शेख की जो सच्ची तालीमात है मुवाहिदाना तालीमात है, तौहीद पर ये बात उन तालीमात के सरासर खिलाफ। आइए एक हवाला मैं आपको देता हूं, शेख की एक मशहूर किताब है अल फतहुर रब्बानी वल फैज़ अर रहमानी, मजलिस नंबर 48 सफा नंबर 151, और ये किताब शेख अब्दुल कादिर जिलानी के 62 मुख्तलिफ बाज़ो नसीहतों पर मुश्तमिल है। इस किताब में शेख क्या फरमा रहे हैं, शेख का इरशाद है अख़लिसू वला तुश्रिकू, इबादत में इखलास से काम लो, खालिस अल्लाह की इबादत करो, वला तुश्रिकू उसकी इबादत में किसी को शरीक न ठहराओ, वाहिदुल हक़ अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त को एक जानो एक समझो, उसके साथ दूसरों को न पुकारो, वान बात ही ला कर रहो, और फरमाया कि उसके दरवाजे से चिमटे रहो, उसके दरवाजे से इधर उधर ना हटो ना भटको, किसके दरवाजे से, अल्लाह रब्बुल इज्जत के दरवाजे से चिमटे रहो, अल्लाह रब्बुल इज्जत को छोड़कर किसी के पास न जाओ, उसी से अपनी हाजत जरूरत पूरी करवाओ। और आगे वही फरमाया सलू हो वला तसलू गैरहु, अल्लाह ही से सवाल करो, अल्लाह के अलावा दूसरों से सवाल न करो। और आगे फरमाया इस्तईनू बिही वला तस्तईनू बिगैरही, अल्लाह ही के जरिए से मदद तलब करो, अगर मदद की जरूरत है अल्लाह के अलावा किसी और से मदद तलब मत करो।
और उसके बाद क्या तवक्कुल करे, अल्लाह की जात पर भरोसा है, इतना तवक्कुल करो, वला तवक्कलु वला अलैही, और अल्लाह के अलावा किसी और चीज पर भरोसा है इतना मत करो। ये शेख अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाह अलैह की सही और सच्ची तालीमात है। लेकिन जो तरीका बयान किया गया है शेख की मदद हासिल करने का, यह तरीका उलमा के फतावे मौजूद हैं। जो लोग कहते हैं या वीर करते हैं या वजीफे के तौर पर पढ़ते हैं, क्या पढ़ते हैं, या शेख अब्दुल कादिर जिलानी शेयन लिल्लाह, शेख अब्दुल कादिर जिलानी अल्लाह के वास्ते, आप मुझे कुछ अता कर दीजिए, आप मुझे दीजिए, उलमा के फतावे मौजूद हैं कि अल्लाह से मांगने का यह तरीका जायज और दुरुस्त नहीं है। और क्यों जायज और दुरुस्त नहीं है यह बात भी उलमा ने लिखी है, मैं मुख्तसर तौर से आपको बता दूं। उलमा ने लिखा है क्यों, कहते हैं कि लिमा फीहा मिन अश-शिर्क अल-अकबर अल-मुजमा अलैह, इस तरीके से कोई चीज तलब करना इसके अंदर शिर्क अकबर पाया जाता है। शिर्क के दर्जात होते हैं, कुफर के दर्जात होते हैं। शिर्क की जो सबसे बड़ी किस्म है, सबसे खतरनाक किस्म है, जिसकी वजह से इंसान दायरे इस्लाम से खारिज हो सकता है, वो इसके अंदर पाया जाता है। और ये कोई इख्तिलाफी मसला नहीं, इजमाई मसला है। इस उम्मत के जवानों में इनका इजमा है, इत्तेफाक है कि इस जुमले के अंदर या शेख अब्दुल कादिर जिलानी शेख लिल्ला शिर्क सबसे बड़ा शिर्क पाया जाता है। और आगे कहा वल्लजी हुआ मिन जिन्स कुफ्र नसारा, ईसाइयों का जो कुफ्र था ईसा अलैहि सलाम से, वो अपनी हालत तलब करते हैं, ईसा अलैहि सलाम को मुश्किल ईसा समझते हैं। इसी तरीके से मुसलमानों ने एक बुजुर्ग हस्ती को, एक वली को अपना मुश्किल ईसा समझा हुआ है, कहा यह भी नसारा के कुफ्र की कबील से, वलगुलात और जो बुजुर्ग हस्तियों के ताल्लुक से जुलम करने वाले हैं उनको हद से ज्यादा बढ़ाने वाले हैं। यहूदियों ने अपने नबी को कहा अल्लाह के बेटे हैं, ईसाइयों ने नहीं कहा हमारे नबी अल्लाह के बेटे हैं, और मुसलमानों ने कितना कह दिया, मुसलमानों ने सोचा कि हम क्यों पीछे रहे, मुसलमानों ने अपने नबी को अल्लाह ताला ही का दर्जा, वही जो मुस्तफी है उसका खुदा होकर उतर पड़ा है मदीने में, मुस्तफा होकर नबी की और अल्लाह रब्बुल इज्जत की, इससे बड़ी तौहीद क्या हो सकती है। आइए कहिए उसी कबीले से वह अशद कुफ्र मिन कुफ्र उबादिल अस्नाम, और याद रहे जो बुत परस्त हैं, जो बुतों की इबादत करते हैं उनके कुफ्र से भी ज्यादा खतरनाक बात है। लेकिन अफसोस की बात यह कि मुसलमान भी है और हमारे ईमान में से कोई फर्क नहीं पड़ता है, हम क्या कहते हैं उसका मतलब क्या है, मफहूम क्या है, पुरानी तालीमात क्या है, नबी के इरशादात क्या है, हम कोई चीज समझने के लिए सुनने के लिए तैयार नहीं है। सिर्फ एक बात हमको आती है कि वहाबी लोग ऐसे ही कहते हैं, जो सही बात कहे, सच्ची बात कहे, कुरान के हवाले से कहे, हदीस रसूल के हवाले से कहे, उसको कह देते हैं कि है वहां भी है या इंग्लिशी तालीमात है। ये रहमानी तालीमात है, कुरान का फैसला है। आइए गुजारिश करूंगा हर मुसलमान जो मस्जिद में आता है, कभी तो आता है मस्जिद में, कुछ लोग जुमे के दिन आते हैं, कुछ लोग अलविदा में आते हैं, कुछ लोग ईद में आते हैं, नमाज तो पढ़ते हैं कि नहीं पढ़ते हैं। नमाज की हर रकात में हर मुसलमान क्या कहता है, इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन, ऐ अल्लाह हम तेरी ही इबादत करते हैं, तुझी से मदद मांगते हैं। मस्जिद में आके अल्लाह के सामने हम ये इकरार करें और मस्जिद से बाहर जाने के बाद इधर उधर आस्थानों पर
हजारों पर चौखटों पर दरख्तों के आगे और न जाने कैसी कैसी मखलूक के आगे हम सजदा करते हैं, ये पेशानी झुकाते हैं, ये मुसलमानों का हाल है। आइए उलमाए किराम के कुछ फतवे में आपको आपके सामने जिक्र कर दूं कि ये जुमला कहना या शेख अब्दुल कादिर जिलानी शेख अल्लाह इसका क्या हुक्म है। एक हनफी आदमी थी ने काजी सनाउल्लाह पानीपती, वो फरमाते हैं, उनकी फतवे की किताब है इरशादुत तालिबीन, फारसी जबान में किताब है, फारसी इबारत है, आचे जुहाद भी गुरेंद या शेख अब्दुल कादिर जिलानी शेख अल्लाह या खाजा शमसुद्दीन पानीपती शेख अल्लाह जायज नेस्त शिर्क व कुफ्र अस्त। कहते हैं मौलाना कि जाहिल लोग जो ये बात कहते हैं कि ऐ शेख अब्दुल कादिर जिलानी अल्लाह वास्ते हमें रुक दीजिए या इनके अलावा ख्वाजा शमसुद्दीन पानीपति कोई है उनके बारे में ये बात कही जाती है। मौलाना ने फरमाया जायज नेस्त ये बात जायज दुरुस्त नहीं है, और फरमाया कुफ्र व शिर्क अस्त ये कुफरिया बात है, मुशरिकाना बात है। आइए एक और आदमी दीन है मौलाना सनाउल्लाह अमृतसरी जिन्हें फातह कादियान कहा जाता है, उनका उनके फतावे की किताब है फतावा सनाइया। आइए उसकी एक इबारत, मौलाना से मसला पूछा गया कि जो लोग ये वजीफा पढ़ते हैं या खालिद जिलानी शहर मिला क्या मतलब है इसका। मौलाना ने कहा असल माना इस फकरे के ये है ऐ शेख अब्दुल कादिर अल्लाह के वास्ते कुछ दीजिए, मफहूम साफ है कि पढ़ने वाला शेख ममदू से कुछ मांगता है, इसलिए उलमाए तौहीद इसके पढ़ने से मना करते हैं क्योंकि ऐसा करने में तीन गुना है, एक गुना नहीं तीन गुना है ऐसा जुमला कहने में। क्या है? एक तो फौत शुदा को पुकारना जिसकी वफात हो चुकी है उसको पुकारना वाले शरीयत में जायज नहीं है। दूसरी बात दूसरा गुना दो उसको काजिल हाजा समझना जो खुद लाचार हो मजबूर हो, हम ये समझते हैं कि हमारी मदद करेगा, ये समझना ये भी गुना है। तीसरा इससे उससे मांगना, ये तीनों उमूर ऐसे हैं कि नुसूसे पुरानिया में ममनू है। हमारे इस दावे की बाबत एक ही आयत का कुरान करीम की बहुत सारी आयात इस सिलसिले में है कि हमें किसे पुकारना चाहिए किसे मांगना चाहिए। एक तो आयत है कुरान का एक बड़ा हिस्सा इसी सिलसिले में है कि हम हलाल में अल्लाह ताला से मदद मांगे, अल्लाह ताला को पुकारें, उसके सामने अपनी हाजत और जरूरत पेश करें। बहुत सारे उनमें से एक क्या है इन्नल लज़ीना तदऊना मिन दूनिल्लाहि इबादुन अमसालुकुम, यकीनन वो लोग जिन्हें तुम अल्लाह को छोड़कर पुकारते हो। कौन फरमा रहा है? अल्लाह ताला फरमा रहा है। किससे फरमा रहा है? मुशरिकीन से फरमा रहा है, जो लोग अल्लाह ताला के साथ दूसरों को शरीक ठहराते हैं। और ये समझ ले यहां ये बात ज़हन में रहे, ये बात बुतों के ताल्लुक से नहीं कही जा रही। दुनिया में लोग बुतों को भी पुकारते हैं, बेजान चीजों को भी पुकारते हैं और जानदार चीजों को भी पुकारते हैं, नदियों को पुकारते हैं, वलियों को पुकारते हैं, नेक सारे लोगों को पुकारते हैं, फरिश्तों को पुकारते हैं, जिन्नात को मदद के लिए पुकारते हैं। अल्लाह रब्बुल इज्जत ने इन सारे लोगों की यहां नफी फरमा दी है। क्या कहा? कहा अल्लाह को छोड़कर जिन्हें तुम पुकारते हो इबादुन अमसालुकुम, ये तुम्हारी ही तरह से बंदे हैं। इबाद का लफ्ज इस्तेमाल किया है, ये भी बंदे हैं, है कि नहीं? जब वो जिंदा थे वो भी तुम्हारी ही तरह से थे और वफात पाने के बाद वो तो और कमजोर हो गए। जिंदा इंसान पकड़ सकता है और अल्लाह ताला ने आगे यही बात फरमाई भी है, देख सकता है, सोच सकता है, चल सकता है, ये सारी बातें अल्लाह ताला ने आगे इरशाद फरमाई है। लेकिन जो दुनिया से जा चुके हैं ना वो देख सकते हैं
चल सकते हैं और न किसी का हाथ पकड़ सकते हैं। लिहाजा कौन ज्यादा मजबूर हुआ? हम ज्यादा मजबूर हुए या जो फौत हो चुके हैं वो ज्यादा मजबूर है? अल्लाह ताला ने फरमाया इलाहुल अमसाल तुम काफदूहुम, उनको पुकार के देखो। अगर तुम ये समझते हो कि वो हमारी सुनेंगे, फदूहुम उनको पुकार के देखो, फल यस्तजीबू लकुम, और जिनको पुकारा जा रहा है उनको तुम्हारी पुकार सुननी चाहिए, तुम्हारी दुआ कबूल करनी चाहिए। इन कुंतुम सादिकीन, अगर तुम अपने इस दावे में सच्चे हो। अल्लाह रब्बुल इज्जत ने ये चैलेंज किया है कि कोई भी जो दुनिया से चला गया है दुनिया वालों की पुकार नहीं सुन सकता है और उनकी दुआ को कबूल नहीं कर सकता है, उनकी बात का जवाब नहीं दे सकता है। लेकिन मुसलमानों क्या कहिए, कल ही एक अखबार की रिपोर्ट नजर से गुजरी, आए मुसलमान कुरान करीम की इतनी वाज़े तालीमात होने के बावजूद कहां हैं, क्या कहते हैं? आइए, एक शायर ने यह बात कही है और यह इस तरह की न जाने की इतनी बातें पेश की जाती हैं। कहता है या हाउस मेरी बिगड़ी एक बार बना जाए, यानी शेख अब्दुल कादिर जिलानी से बात कही जा रही है, या हाउस मेरी बिगड़ी एक बार बना जाना, मंझधार में नैया है बस पार लगा जाना, यानी दरिया के बीच में भंवर में मेरी कश्ती फंस गई है उसे पार लगा जाना। और आगे कहता है कब्र में फरिश्ते जब आएंगे तो कह देना, मरने के बाद अल्लाह के रसूल ने फरमाया कब्र में फरिश्ते आते हैं, हर इंसान से 300 बार सवाल किए जाते हैं कि तुम्हारा रब कौन है, तुम्हारा दीन क्या है, तुम्हारा नबी कौन है, हर एक से 300 सवालों में नबी तो ये फरमाए है। लेकिन आइए मौलवी क्या फरमाता है, मौलवी क्या कहता है, क्या कहता है? कहता है कब्र में फरिश्ते जब आएंगे तो कह देना हरगिज न उसे छेड़ो, मैं गौस का दीवाना हूं, मैं गौस का दीवाना हूं, मुझसे आंख मिलाने की हिम्मत न करना, जुरात न करना। ये कब्र के में जो फरिश्ते सवाल करने के लिए आते हैं उसको चैलेंज किया जा रहा है, क्यों ना करना, इसलिए कि मैं गौस का दीवाना हूं। क्या गौस का दीवाना कहने से फरिश्ते भाग जाएंगे, सवाल जवाब नहीं करेंगे? ये मुसलमानों का हाल, अल्लाह ताला ऐसे मुसलमानों को सही समझ और हिदायत फरमाए। इसका जवाब अगर मैं दूं शायरी की जुबान में, अकबर इलाहाबादी ने बहुत पहले कहा था, सुनिए आप भी, हो सके याद भी रखिए। अकबर इलाहाबादी ने कहा था खुदा से मांग जो कुछ मांगना है, खुदा से मांग जो कुछ मांगना है अकबर, यही वो दर है जहां आबरू नहीं है। ये हमारी परेशानी ये सब इंसानों के आगे झुकने के लिए नहीं बना, पत्थरों के आगे झुकने के लिए नहीं बना, आस्थानों के ऊपर झुकाने के लिए नहीं बनाया अल्लाह ताला। ये परेशानी अगर हमारी कहीं झुक सकती है तो सिर्फ अल्लाह के सामने झुके, अल्लाह से मांग। और किसी ने कहा था तौहीद तो ये है कि खुदा हश्र में कह दे, तौहीद तो ये है कि खुदा हश्र में कह दे, ये बंदा तो आलम से खफा, मेरे लिए तौहीद की खातिर सारी दुनिया से अदावत भी बोल लेनी पड़े। और मुझे याद आ रहा है किसी मौके से मैंने कहीं पढ़ा है कि एक मुवाहिद तौहीद परस्त एक तबीब के पास इलाज के लिए गया और जिस वक्त वो पहुंचा तो वो तबीब वो हकीम वजीफा कुछ पढ़ रहा था। क्या वजीफा पढ़ रहा था? जो वजीफा मैंने अभी आपके सामने पेश किया है, क्या पढ़ रहा था? या अब्दुल कादिर जिलानी शहर मिल्ला, वो हकीम वो तबीब ये वजीफा पढ़ रहा था। ये वो वाहिद शख्स ये सुनने के बाद उसने कहा कि मेरा इलाज हो या ना हो, तौहीद पर मेरी मौत
को कहते हैं तौहीद। आइए और देखते हैं, इकबाल ने कहा था तौहीद की अमानत सीनों में है हमारे, आसान नहीं मिटाना नामो निशान होगा। सही, जब तक तौहीद की अमानत हमारे सीनों में थी कोई हमसे आंख नहीं मिला सकता। और आज हमारा हाल क्या है, हमारे सीनों में जो अमानत थी वो महफूज नहीं है। तौहीद की कोई बुनियाद ऐसी नहीं है जो हिल ना चुकी हो, जिसमें खराबी ना आ चुकी हो, जिसमें शिर्क, चाहे वो शिर्क असगर हो शिर्क अकबर हो, हमारी तौहीद जब से खतरे में पड़ी है और तौहीद को जब से हमने जाया किया है तभी से हमारी ये परेशानियां मुश्किलात शुरू हुई है। जब तक हम अपने सीने में इस तौहीद को महफूज नहीं करेंगे तब तक हमारे हालात दुरुस्त नहीं होंगे। तौहीद का समझना इतना मुश्किल नहीं है, आसान है तौहीद, लेकिन हां जो शिर्किया तरीके हैं उनका समझना मुश्किल है। हम वो तो करते हैं जो नहीं करना चाहिए, लेकिन तौहीद जो सबसे आसान चीज है जिसमें कुछ नहीं करना है, बस अल्लाह को पुकारना है, अल्लाह के सामने झुकना है, अल्लाह से मांगना है, हमारी समझ में वो बात नहीं है। और इकबाल ने इस ताल्लुक से भी कहा था, बयान में नुक्ते तौहीद आ तो सकता है, तौहीद क्या है इसको समझाया जा सकता है आसान से आसान अल्फाज में, इबारत में, आसान से आसान उसलूब में, तौहीद क्या है इसको समझाया जा सकता है, लेकिन कौन समझेगा इसको? तेरे दिमाग में बुतखाना हो तो क्या, हमारे दिमाग में बुतखाना भरा हुआ है, हम तो सही माना में मुसलमान ही नहीं है, हमारे समाज और मुआशरे में इस तरह की चीजें मौजूद है। अल्लाह रब्बुल इज्जत से दुआ है कि अल्लाह ताला मुसलमानों को सही समझ अता फरमाए और इस तरह के शर्किया आमाल से तौबा करने की तौफीक अता फरमाए। इंशाअल्लाह जिंदगी रही तो फिर इसी सिलसिले में आपसे गुफ्तगू होगी। वाह।